Welcome back guys to Hardwired and this is Cosmic Byte के तरफ से आने वाला एक कीबोर्ड Firefly और इसका मॉडल नंबर है CBGK18। इसका और एक मॉडल आता है CBGK16। अब देखिए ये एक मैकेनिकल कीबोर्ड है जो आउटेमो रेड स्विचेस के साथ आता है और जो 16 वाला मॉडल है वो ब्लू स्विचेस के साथ आता है। अब देखिए मैं बहुत दिन से एक मैकेनिकल कीबोर्ड सर्च कर रहा था अपने यूज़ के लिए और मेरा बजट थोड़ा लो था, अराउंड 3000 के बीच में। तो 3000 के अंदर इधर मुझे मैकेनिकल कीबोर्ड मिल रहा था विदाउट RGB, नहीं तो विद RGB मिल रहा था जो कि प्री डिफाइंड प्रेजेंट के साथ आता था। और अगर RGB मिलता था तो उसमें मुझे मैकेनिकल स्विचेस नहीं मिल रहा था। तो मैंने बहुत रिसर्च या सर्च करने के बाद मैं ये कीबोर्ड में परचेस करने के लिए डिसाइड किया। अब देखिए इसमें मुझे मैकेनिकल स्विचेस मिलता है, आउटेमो रेड स्विचेस, और ये फुल्ली कस्टमाइजेबल RGB के साथ आता है। ये आप वाया कीबोर्ड शॉर्टकट से भी आप कस्टमाइज़ कर सकते हो और इसका सॉफ्टवेयर भी आता है, उसके थ्रू आप इसका RGB, मैक्रोस, कीज़ सब चीज़ आप इसका कस्टमाइज़ कर सकते हो। तो ये मेरे लिए एक फुल पैकेज बन गया है। तो कीबोर्ड का क्वालिटी काफ़ी अच्छा है और ये 10 किले से मुझे 10 किले सी चाहिए था क्योंकि मुझे बड़ा कीबोर्ड छोटा से बड़ा हुआ लंबा कीबोर्ड यूज़ करके, तो मुझे एक कॉम्पैक्ट कीबोर्ड चाहिए था जो मुझे थोड़ा स्पेस दे टेबल में, माउस को मूव करने के लिए, मैं गेम वगैरह खेलूँ, थोड़ा चीज़ वगैरह रखने के लिए थोड़ा मुझे स्पेस मिले, इसलिए मुझे एक कॉम्पैक्ट कीबोर्ड चाहिए था। तो आज के वीडियो में हम इसका अनबॉक्सिंग करेंगे और इसका सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन और सॉफ्टवेयर इसका कैसे काम करता है, इसका कीज़ वगैरह सारा देखेंगे। ये एक्चुअली रिव्यू वीडियोस नहीं है क्योंकि अब तो मेरा ये फर्स्ट टाइम यूज़ है, तो मैं थोड़ा दिन यूज़ करूँगा, यूज़ करने के बाद मैं आपको एक लॉन्ग टर्म रिव्यू दूँगा। तो टाइम वेस्ट नहीं करके जल्दी से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए बॉक्स को खोल लेते हैं। बॉक्स एकदम सिंपल है, बॉक्स में आपको कुछ नहीं दिखेगा क्योंकि इसमें मैनुअल वगैरह कुछ नहीं है अंदर में। तो जो भी दिया गया है बॉक्स के ऊपर ही दिया गया है। और जो फीचर्स वगैरह है ऊपर में लिखा गया है और बैक साइड में बेसिक सा इंफॉर्मेशन, टेक्निकल स्पेसिफिकेशन वगैरह, पार्ट वगैरह। प्राइस बॉक्स के ऊपर 2600 रुपये का है, आपको ऑनलाइन में 2100-2200 में ये मिल जाएगा। तो एक काम करते हैं, बॉक्स को खोल लेते हैं क्योंकि इसमें दिखाने लायक कुछ नहीं है एक्सेप्ट कीबोर्ड। आपको बॉक्स के अंदर कुछ नहीं मिलने वाला है। अब देखिए कहीं ना कहीं तो कॉस्ट कटिंग करना है, यहाँ पे कर रहा है कॉस्ट कटिंग। ठीक है, चलो मैनुअल वगैरह हम ऑनलाइन इनकी वेबसाइट से चेक कर लेंगे, अगर होगा तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा आपका। बॉक्स को साइड में रख देते हैं, आप देख लेते हैं। देखिए ये कीबोर्ड देखने में काफ़ी अच्छा है गाइस। की कैप को छोड़ दीजिए, इसका फ़ॉन्ट छोड़ दीजिए, फ़ॉन्ट इतना खास नहीं है। फ्रंट इसका देखिए, फ्रंट प्लेट पूरा मेटल का बनाया गया है और की क्वालिटी काफ़ी ठीक लग रहा है, इतना अच्छा नहीं है, वेट काफ़ी है इसका। और बैक इसका देख सकते हैं, पूरा प्लास्टिक का बैक है और इसमें ब्रांडिंग का कंपनी का ब्रांडिंग लगाया गया है, सीरियल नंबर वगैरह है। और साइड में एंगुलर एडजस्टेबल एंगल है, आप जिससे आप अपने कीबोर्ड के हाइट को एडजस्ट कर सकते हो, वो भी रबर ग्रिप लगाया गया है उसके नीचे में भी। चलिए इसके की USB देख सकते हैं आप, USB एकदम सिंपल है, ना ही गोल्ड प्लेटेड है, कुछ भी नहीं है। और केबल इसका ब्रेडेड है और केबल काफ़ी लंबा है और क्वालिटी भी अच्छा है केबल का। इसका की कैप को खोल के देख लेते हैं गाइस। की कैप पुलर बॉक्स में नहीं है और इसका की देखिए बेसिक प्लास्टिक का बनाया गया है मगर डबल शॉट। इसमें आपका अच्छा क्या है,
इजीली आपका की का कलर या तो की का नंबरिंग आपका मिटेगा नहीं। और जैसे कि इसका बटन है ऑटोमो रेड स्विचेस के साथ आता है, आप देख सकते हैं। और ये है आपका बेसिक सा कीबोर्ड लेआउट। मैंने इसको अभी पीसी में कनेक्ट कर दिया है। आप फंक्शन की के मदद से इसका कलर, ब्राइटनेस, स्पीड, इसका थीम वगैरह सारा चेंज कर सकते हैं। इसका देखिए, इसका सबसे बड़ा एडवांटेज क्या है, इसका आपको सॉफ्टवेयर भी मिलेगा। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। इवन आपको इनका ऑफिशियल वेबसाइट में इसका सॉफ्टवेयर भी मिल जाएगा। मैं आपको ऑन कर दूँगा। इसका साउंड इग्नोर कीजिए गाइस, इसको आप सेटिंग में बंद कर सकते हैं। ऑन करते ही ये साउंड आएगा, इसको मैं बंद कर देता हूँ, आप यहाँ से बंद कर सकते हैं। अब देखिए ये इंटरफेस है। इसमें आप देखिए, आप पर की अपने हिसाब से कौन सा की को आपको बंद करना है, यूज़ करना कर सकते हैं। ये यहाँ पे आप मैक्रो वगैरह सेट कर सकते हैं। और ये आपका थीम वाला मीन्स RGB वाला सेक्शन है। इसमें आप इफेक्ट्स है, आप पर साइकिल कलर साइकिल करेंगे ना, सिंगल कलर करेंगे, स्पीड वगैरह, डायरेक्शन सब यहीं पे कर सकते हैं। अगर आपको कीबोर्ड में करना है कीबोर्ड में भी कर सकते हैं, आप यहाँ से भी कर सकते हैं। ये एक अच्छा फीचर है। आप देख सकते हैं, आप आराम से यहाँ से कलर चेंज कर सकते हैं। तो सॉफ्टवेयर का ओवरव्यू यही था।